दुनिया के टॉप 3 रेयर सुपर बाइक जिनको अगर आपने देख लिया तो समझो आप लकी हो। और हाँ, अगर आप भी एक बाइक लवर हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना। नंबर 3 पर आता है हम सबका पसंदीदा बाइक निंजा H2R, जिसके इस दुनिया में खाली 120 यूनिट ही मौजूद है और इसकी कीमत 80 लाख रुपए। और बात करें अगर इसके टॉप स्पीड की तो वो है 400 किलोमीटर पर आवर। नंबर 2 पर आता है दुनिया का सबसे महंगा बाइक जिसका नाम है नाइमन मर्कस लिमिटेड एडिशन फाइटर, जिसके खाली 145 यूनिट ही मौजूद है और इसकी कीमत है 84 करोड़ रुपए। बात करें अगर इसके टॉप स्पीड की तो वो है 300 किलोमीटर पर आवर। अब लास्ट नंबर 1 पर आता है हार्ले डेविडसन ब्लू एडिशन, जिसकी कीमत है 4 करोड़ रुपए। और यह एक ऐसी बाइक है जो पूरी धरती पर खाली एक ही पीस मौजूद है। बात करें अगर इसके टॉप स्पीड की तो वो है 188 किलोमीटर पर आवर। ऐसे और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें।